तो आज हम बना रहे हैं बेसन सीरा, जो सर्दी जुकाम में बहुत फायदेमंद होता है। छोड़ दो आंचल, जमाना क्या कहेगा। ओ छोड़ दो आंचल, जमाना क्या कहेगा। हा इन अदाओं का जमाना भी है दीवाना, दीवाना क्या कहेगा। ओ छोड़ दो आंचल, जमाना क्या कहेगा। हा इन अदाओं का जमाना भी है दीवाना, दीवाना क्या कहेगा। छोड़ दो आंचल, जमाना क्या कहेगा।